तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी। क्या गांडू है। असंभव असंभव बेचौद असंभव। वाह क्या एक्टिंग कर रहा है, वाह क्या एक्टिंग। पहले ही फैसला कर ले, ये 50 शेड्स ऑफ बकचोदी मुझे समझ में नहीं। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। तेरे सूट करे सारे रे कलर बावली, तेरे आगे औड़े हो तुम, वो भी टेढ़े वाले। अरे पकड़ने की बात छोड़, अपन को कोई टच भी नहीं। गड्डी लैम्बोर्गिनी पीले रंग दी मैनू कहदा